السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ صدق الله مولانا العظيم حصول برکت کے لیے آئیے مراقبہ کر انتہائی ادب و احترام اور خلوص و محبت کے ساتھ ساری کائنات کے آقا و مولا ہمارے حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالی وسلم روحنا فدا محمد عربی صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ بے کسپنا میں درود و سلام کا نظرانہ پیش کریں. اللہم صلی وسلم علی سیدنا مولانا محمد معین الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم مبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلاة و سلام علیک یا حبیب اللہ. قرآن کریم کی سورہ بقرہ کی تفسیر آپ سماعت فرما رہے ہیں. یہ ہمارا سلسلہ جو درس تفسیر کا ہے جس میں ہم نے صرف یہ اہتمام کیا ہے خاص طور پر قرآن کریم کی ایک آیت یا دو آیت زیادہ زیادہ تین آئے ہیں. تفسیر کا ایک خلاصہ یہ ہے یوں تو قرآن اللہ تعالیٰ کا مقدس کلام ہے, اس کی ہم کیا تفسیر کر سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجا تاکہ اللہ کے کلام کی وہ تفسیر بیان کرے. تو تفسیر تو بزبان مصطفیٰ ہی ہوگی, اسی لیے یہ کہا گیا کہ تفسیر بے رائے جائز نہیں ہے. تفسیر بے رائے یعنی اپنی رائے, اپنے عقل, اپنی سمجھ سے اگر ہم اس کی کچھ تفسیر کریں جو کہ اللہ کا کلام ہے تو یہ ہمیں اس کی اجازت نہیں ہے. یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھیں, اگر کوئی تفسیر بے رائے سے کام لیتا ہے تو وہ تفسیر تفسیر حقیقی نہیں ہے, وہ تو شیطان کے مکر میں شیطان کے فریب میں مبتلا ہے کہ وہ اللہ کے کلام کو اپنی عقل اور اپنے رائے سے پیش کر رہا ہے, اس کا مفہوم اور مطلب. اس لیے تفسیر کوئی معتبر ہے کہ جو اللہ کے رسول سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. آج ہم جو تفسیر آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں جو حدیثوں کی روشنی میں تفسیر ہے اسی کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں. سورہ بقرہ کی یہ آیت نمبر 127 حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایک واقعہ یہاں پر مذکور ہوا. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ, یاد کرو جب حضرت ابراہیم خانہ کعبہ کی دیواریں اوپر اٹھاتے تھے اور اسماعیل. خطاب تو اللہ تعالیٰ کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے کیونکہ قرآن نازل ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر, خطاب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے, لیکن فرمایا جا رہا ہے وَإِذْ يَرْفَعُ, اس منظر کو یاد کیجئے, اس واقعے کو یاد کیجئے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا. واقعے کو یاد کیوں بلایا جا رہا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں پر یاد دلایا جا رہا ہے, ریپیٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ کو یاد ہے وہ واقعہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کس طرح سے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی.
यू तो याद उसको दिलाया जाता है जिसको पहले से कुछ मालूम हो, जिसको पहले से मालूम है, इल्म है, अब भी उसको याद दिलाया जाता है, वो याद है वो बताया था। यही से जाहिर हुआ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले ही मता फरमाया, अब अपनी उम्मत को बताने के लिए अल्लाह ताला फरमाया याद कीजिए उनके सामने, उसी को आप फिर दोहराइए, उसको जिक्र कीजिए। कुरान करीम के अंदर इस तरह से कई मौके ऐसे आपको मिलेंगे कि जहां पिछले वाक्य को याद दिलाया जाता है, याद कीजिए। तुम्हारे रब ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं जमीन में अपना नायब बनाने वाला, यहां भी वाकया याद दिलाया है। यानी एक वाकया हुआ था कि जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाने का इरादा फरमाया तो फरिश्तों के सामने फरमाया कि मैं अपना नायब बनाने वाला हूं, तो फरिश्ते उस वक्त मौजूद थे, फरिश्तों ने सवाल किया झट से, अतजअलु फीहा मन युफसिदु फीहा व यसफिकु दिमा, क्या रब परवरदिगार क्या तुम ऐसा कोई नायब और खलीफा बनाएगा कि जो जमीन में फसाद मचाए, खून रेजियां करे, खून खराब है। फरिश्तों ने इस सवाल को जहन में बात आती है, अल्लाह की बारगाह में अल्लाह ने जब फरमाया कि इन जाहिल फिल्लाह का खलीफा मैं नायब बनाने वाला हूं, तो फरिश्तों ने ये कहा क्या तू ऐसा कोई खलीफा, ऐसा कोई नायब बनाएगा कि जो जमीन में फसाद मचाए, जमीन में खून की नदियां बहाए। फरिश्तों का ये एतराज, ये सवाल इसलिए था कि चूंकि हमसे पहले एक मखलूक जितना खुद दुनिया में जमीन पर भेजा गया और उन्होंने खूब फसाद मचाया, खुद रजिया की लड़ाई मार झगड़े कत्लो गारत करी, तो इस अपने अल्लाह का हुक्म हुआ कि इनको मार करके जमीन के नीचे फसाद हो, तो वो जो जिन्नात मखलूक जमीन पर थी उनको जमीन के नीचे पहुंचा दिया, अब उनका मस्कन उनका ठिकाना तक तो सरा जमीन के नीचे कर लेते हैं। अब कभी कभी वो आए आते तो परेशान करते, तो फरिश्तों ने देखा था कि जमीन पर खुरदरियां करने वाली एक मखलूक आई, अल्लाह ने उसको भी दुनिया में भेजा, तो उसी तसव्वुर को उसी ख्याल को लेकर के फरिश्तों ने फिर पूछा क्या ऐसा ही कोई नायक बनाने वाला है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, मैं वो सब कुछ जानता हूं जो तुम नहीं जानते, मेरे इल्म में वो सारी चीजें हैं जिसका तुम्हें इल्म नहीं है, चूंकि वहां अल्लाह तआला के इल्म में एक ऐसा अजीम शान खलीफा बनाता है कि जिसको देखकर फरिश्ते रश करते हैं। असल खलीफा, असल नायक जो है वो अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में पैदा फरमाना था, इसलिए फरिश्तों के सामने अल्लाह ताला ने फरमा इशारा फरमाया। तो यहां भी वाक्य को याद दिलाया जा रहा है, याद कीजिए उस वाक्य को जब हजरत इब्राहिम खाने काबा की तामीर के लिए दीवारें ऊपर उठा रहे थे, कवाइद व इर यरफाउ इब्राहिम अल कवाइद, कवाइद कायद की जमा कवाइद, दीवारें जो चुनी जाती हैं, एक पहले नींव डाली जाती है, पाया होता है फिर उसके ऊपर दीवार चुनी जाती है, तो ये कवाइद उस मंजर को याद कीजिए, और इस्माइल भी साथ में थे, यानी वालिद मोहतरम दीवार बनाते जा रहे हैं और बेटे मिट्टी का हरा उठा के दे रहे हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम आप बेटे दोनों ने मिलकर के खाने का बात की तामीर फरमाई, अल्लाह का हुक्म था, अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने दोनों ने मिलकर के खाने का बात की तामीर की, तो उस तामीर काबा के मंजर को याद दिलाया जा रहा है अल्लाह के हबीब आखिरी नबी हमारे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। आप
उनका उनकी कैफियत क्या थी, वो क्या कर रहे थे, दीवारें तो काबिल कर रहे थे, खाने का बात काबिल कर रहे थे, दीवार उठा रहे थे, तो उस वक्त उनकी जबानों पर ये जुमले थे, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम दोनों की जबान पर ये जुमले थे, रब्बना तकब्बल मिन्ना, ऐ हमारे रब हमसे कबूल, तकब्बल मिन्ना हमसे कबूल कर, इन्नक अंतस समीउल अलीम, बेशक तू ही सुनता और जानता, यानी तू सुनता भी है और जानता भी है कि हम अगर आहिस्ता कहें तो भी तू सुनता है और अगर जोर से बोले तो भी तू सुनता है, हर एक की तू सुनता है, तू सुनता है और जानता भी है कि हमारे दिल में क्या है, हमारी नीयत क्या है, हमारा इरादा क्या है और हमारे दिलों में क्या वसवसात गुजर रहे हैं, अल्लाह तू सब कुछ जानता है। यही दुआ ये हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम की थी, आज भी अल्हम्दुलिल्लाह हम अक्सर दुआओं में यही दुआ करते हैं, रब्बना तकब्बल मिन्ना, अल्लाह हमसे कबूल। तो एक चीज ये जाहिर हुई, एक चीज ये भी समझ में आई कि कोई भी नेक काम करे तो ये कहना चाहिए कि ऐ अल्लाह हमसे कबूल, ऐ अल्लाह हमसे कबूल फरमा, इसलिए कि हमने किया लेकिन अल्लाह ने कबूल नहीं किया तो फिर उसका कोई फायदा ही नहीं, उस पर अजर और सिला सवाब अल्लाह ही देने वाला है। अगर हमारी नीयत यही है कि अल्लाह कबूल फरमा दे तो नीयत को भी अल्लाह फायदा दे, अगर हम जबान से नहीं भी कह सके रब्बना तकब्बल मिन्ना है अल्लाह हमसे कबूल फरमा ले, लेकिन दिल में यही है कि अल्लाह मैं जो कर रहा हूँ उसे कबूल फरमा, तो अल्लाह को नियत और दिल के इरादे को ही जानता है। इसीलिए नमाज पढ़ते वक्त भी हम नियत कर लेते हैं दिल में, नमाज जब हो गई फिर कहते हैं अल्लाह हमसे कबूल फरमा, नमाज हमने पढ़ी है अल्लाह कबूल फरमा, रोजा रखा किया अल्लाह कबूल फरमा, ज़कात अदा कर दी, सदका को खैरात किया, हज किया, तो उस वक्त जवाब ये होगा अल्लाह को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला जिसकी इबादत कबूल फरमाए वही इबादत का सवाब उसे मिलेगा, और अल्लाह ताला जिसकी कबूल ना फरमाए उसका कोई सवाब नहीं मिलेगा। अल्लाह बंदा खुशफहमी में मुबतला रहे कि मैंने 70 साल इबादत की है, मैंने 60 साल इबादत की है, अरे मामला तो कबूलियत पर होता है, कितनी हमारी कबूल हुई है उस पर अजर और सिला है, और अगर कबूल ही नहीं हुई 70 साल की इबादत को फिर मार दी गई तो फिर उसका कुछ नहीं। इसीलिए तो 6 करोड़ बरस तक इबादत करने वाले की इबादत कबूल नहीं है, 6 करोड़ बरस तक इबादत करने वाला कि जमीन का कोई चप्पा बाकी नहीं रहा था, उसने सजदा रह गया हो, उसकी इबादत कबूल नहीं हुई। लेकिन कभी कभी दिल में ख्याल आता है, ये भी बहुत बड़ा हमारा इम्तिहान है, अच्छे अच्छे इसमें जो है थोड़ा सा फिसल जाते हैं, जब हमने कोई बड़ा काम किया, अच्छा काम किया, तब उसको जो है हम अवाम में मशहूर करते हैं, आज हमने ये काम कर दिया, हमने इतना बड़ा काम कर दिया, अब ये अपनी शोहरत के लिए, अपने नामोनूर के लिए हमने कह दिया, मशहूर कर दिया, तो वो इबादत जाया हो गई, वो इबादत जाया हो गई। इसीलिए औलिया अल्लाह अपनी तमाम नेकियों को छुपाते थे, वो छुपाते इसलिए थे कि अल्लाह तआला उस नेकी को कबूल फरमाए, और जितनी नेकियां उनकी छुप करके वो करते थे उसमें उतना इखलास होता था और उसी की बरकत थी। आपको शायद याद होगा कि हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु एक जंगल की तरफ जाते थे बूढ़े इंसान को खाना खिलाने, इतना बूढ़ा हो गया था कि उसका कोई वारिस नहीं रह गया था और उसका कोई सहारा नहीं था, अकेला झोपड़ी में रहता था। हजरत अबू बकर सिद्दीक सुबह शाम उसको खिलाने के लिए चले जाते थे। जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का विसाल हुआ, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु को पता चला कि अबू बकर एक नेकी ऐसी करते थे जो किसी को मालूम नहीं,
छुप करके जाते थे, किसी को पता भी नहीं चलता था कि जा करके खिलाते हैं। अगर जो हमारे फारूक यादव ने जो बात उन्होंने पता है, तो आप कुछ तो शैतान में लेकर के रोटियां वगैरह लेकर के गए, अगर रोटी का टुकड़ा तोड़ करके उसके मुंह में आप रखा, उस टुकड़े के हाथों से आप रोने लगा, क्या क्या हो गया, क्या अबू बकर दुनिया से रुसत हो गए, क्या अबू बकर दुनिया से चले गए। हजरत उमर फारूक ने अगर जो मानों को ताज्जुब यह हुआ कि वो बूढ़ा जो बुढ़ापे की वजह से आंखों की बिनाई खत्म हो गई, यानी देखने की सलाहियत नहीं थी, आंखों की रोशनी नहीं थी, देख नहीं पाए, लेकिन उस बूढ़े ने जब ये कहा कि अबू बकर का इंतकाल हो गया है क्या, तो हजरत उमर फारूक ने ताज्जुब में पड़ गए कि खिलाने वाला अबू बकर है या उसका गैर, आपको कैसे पता चला। उन्होंने इजहार किया कि अबू बकर खिलाने के लिए आते थे तो टुकड़ा मुंह में चबा करके मेरे मुंह में रखते थे, इससे कि मेरे मुंह में दांत नहीं थे, उनके मुंह में दांत नहीं थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक चबा करके निवाला तर करके उस बूढ़े के मुंह में रखते थे। हजरत उमर फारूक अलग को यह पता नहीं था, आपने डायरेक्ट निवाला रखा। तब वो बूढ़े ने कहा कि क्या अबू बकर सिद्दीक इंतकाल कर गए। हजरत उमर फारूक अलग के माताओं ने कहा वाकई अबू बकर की नेकी को कोई पहुंच नहीं सकता, कोई पहुंच नहीं सकता, तो नेकी ऐसी करे कि वो अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए, रब की बारगाह में कबूल हो जाए। दिखावे के लिए जो भी किया जाता है सब कुछ भी सवाल नहीं, कुछ भी सवाल नहीं। ये अच्छी तरह से इसको गिरह बांध करके जहन में रख लें कि जिंदगी में जो भी हम नेकियां कर रहे हैं अगर दिखावे के लिए है उसमें कुछ भी सवाल नहीं है। चाहे लाख आप इस बात पर खुश रहें मुबतला रहे कि हमने बहुत बड़ा काम किया है, लेकिन रियाकारी दिखावा नामनमूद उसका कोई सवाल नहीं, उससे फर्सी की रह जाएगी। और कयामत में उसके बारे में हदीस पाक में आया है मुंह पे मार दिया जाएगा, यही नेकी लेके आया है, यही नेकी लेके आया है जो दिखावे के लिए तूने किया था, ये तेरे मुंह पे मार दिया, इसको ले जाओ जहन्नम की तरफ। वो तभी हदीस मैंने आपके सामने पढ़ करके सुनाई थी कि सरकार द्वारा सुभान अल्लाह ने इशारा फरमाया बेहतरीन कारी कुरान को अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाएगा और अल्लाह ताला उससे इरशाद फरमाएगा कि मैंने तुझे बहुत अच्छी आवाज दी थी, तूने मेरे लिए क्या किया, दुनिया में तूने क्या किया। तो वो कारी कुरान कहेगा ए अल्लाह मैंने बहुत बेहतरीन अंदाज में कुरान पढ़ा, तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा हाँ तूने पढ़ा लेकिन मेरी रजा के लिए नहीं, लोगों को दिखाने के लिए पढ़ा था, उसका सवाब उसका बदला तुझे दुनिया में मिल गया, तेरी तारीफ हो गई, तेरी तारीफ हो गई, लिहाजा वहां तुझे हिस्सा मिले, यहाँ तेरा कोई हिस्सा नहीं, हुक्म होगा फरिश्तों को इसको मुंह के बल घसीट के जन्नत मिल जाएगा। बजाही नेकी इंसान ये समझ रहा है कि आपने बड़ी अच्छी नेकी की है, लेकिन बारगाह है इलाही में वो कबूल नहीं होती है जिसको दिखावे के लिए किया जाता है, जिसमें जरा बराबर रियाकारी और दिखावे का शर्म आ गया वो कबूल ही नहीं। हजरत सय्यदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत सय्यदना इस्माइल अलैहिस्सलाम की दुआ का एक बड़ा ही अजीम मंज़र है, रब्बना तकब्बल मिन्ना, क्योंकि बहुत अजीम काम कर रहे हैं, खाने काबा की तामीर कर रहे हैं। खाने काबा की तामीर के हवाले से इससे पहले के दर्स में बता चुका हूं कि खाने काबा रूए जमीन पर अल्लाह का वो मुकद्दस घर है, पहला घर है जो अल्लाह तबारक तआला ने अपने बंदों के लिए एक ऐसा अजीम इनाम अता फरमाया कि जो भी बंदे मोमिन उस खाने काबा का तवाफ कर लेते हैं अल्लाह ताला उनके गुनाहों को माफ कर देता है। एक रिवायत में है तफसीर अज़ीज़ी में, जब फरिश्तों ने अल्लाह ताला की बारगाह में यह कहा था अपनी जुरात के साथ जिसके भी मैंने बयान किया, जब अल्लाह ने फरमाया कि मैं खनाए बनाने वाला हूं, तो फरिश्तों ने जो कहा था हमने ऐसा कह दिया, अल्लाह के काम पर अल्लाह के फेर पर एतराज नहीं करना चाहिए लेकिन हमने एतराज किया, तो उनका एक बड़ा हुजूर उन्हें नजर आया, अल्लाह नाराज ना हो जाए, इससे उन्होंने
अर्श आजम का तवाफ शुरू किया ताकि रब राजी हो जाए। कई सालों तक उन्होंने अर्श आजम का तवाफ किया तब अल्लाह तआला उन फरिश्तों से राजी हो गया। सोचिए कि फरिश्तों ने सिर्फ एक जुरात ये की थी अल्लाह की बारगाह में ये सवाल करने की, क्या तो ऐसा पैदा करेगा। वो सवाल करना ही उनका एक बारगाह खुदावंदी में अच्छा तरीका नहीं था, इससे उन्हें एहसास हुआ। फिर उन्होंने माजरत के लिए अपनी तौबा के लिए अर्श आजम का तवाफ किया। फिर अल्लाह तआला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि फरिश्तों तुमने तवाफ किया, इस इबादत से मैं राजी हूं, लिहाजा मेरे बंदों की माफिरत के लिए भी मैं एक जमीन बनाऊंगा। तब हुक्म हुआ जो जमीन जब मुकम्मल बनाई गई थी उस जमीन पर पानी पानी पहले कभी नहीं सिर्फ पानी था, फिर उसके बाद पानी में जो झाग जैसा पैदा हुआ जहां खाने काबा है वहां पर झाग जैसी कैफियत पैदा हुई। फिर उसी जगह पर फरिश्तों को हुआ कि वहां पर बुनियाद रख दो। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म का खमीर वही तैयार हुआ। हमारे अब्बा हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म का खमीर जो गुथा गया मिट्टी वो उसी जगह से ली गई जहां पर खाने का हजरत आदम अलैहिस्सलाम का खबीर वहीं तैयार हुआ। तफसीर असीजी में तो ये है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम का खबीर तैयार हुआ इन सुबह फिर वो वहां पर काली बनाया गया और फिर जन्नत में ले जाया गया। एक रिवायत तो ये है कि जमीन के अक्सर हिस्सों से यानी पूरे हुई जमीन के अक्सर हिस्सों से थोड़ी थोड़ी मिट्टी ली गई हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म के खबीर को बनाने के लिए। यही वजह है कि उनकी औलाद में मुख्तलिफ किस्म का मिजाज था, किसी में गर्म मिजाज, कोई ठंडा मिजाज, कोई गोरा, कोई काला, कोई छोटा, कोई बड़ा, ये मुख्तलिफ किस्म के रंग जो नजर आते हैं औलाद आदम में, क्योंकि पूरी हुई जमीन से मुख्तलिफ जगहों से मिट्टी ली गई लेकिन असल खमीर जो है वो खाने काबा जहां पर मौजूद है उसी जमीन उसी जगह की। तो ये खाने काबा जहां आज मौजूद है उस जगह को पहले ही से मुंतखब कर दिया गया था। इससे पहले भी मैं शायद बताया था कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में जब तूफान आया था जो पूरी जमीन पर तूफान आ गया था पानी का सैलाब और कोई बच ना सका सिवाय हजरत नूह अलैहिस्सलाम और उन पर जो ईमान लाए थे वही हजरात जो कश्ती में सवार हुए थे वही बचे, उसके अलावा सब के सब डूब करके गए। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जब पानी पर चलती चलती वो उस वक्त जब दूरी पार हो गई थी उस वक्त हुए जमीन के पूरे हुए जमीन पर पानी था लेकिन जहां खाने काबा है उतनी जगह उभरी हुई थी, उतनी जगह उभरी हुई थी वहां से ला गई। इसीलिए काबा उसको जो कहा गया अरबी और अरब वाले कहते हैं कि काट दबाना उभरी हुई हड्डी को काट कहते हैं। जैसे ये पैर में जो नीचे टखना जो उभरी हुई हड्डी है गोल उसको काबैन कहा है अरबी कुरान शरीफ में भी आया काबैन। तो ये काट का मतलब उभरी हुई हड्डी। तो खाने काबा जहां पर तामीर है उस जगह को इस तरह से उभरी हुई जमीन की जैसा हड्डी के जैसा पहले ही से निशान और बुनियाद पहले थी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसी बुनियाद पर तामीर फरमाई और इधर तामीर जब मुकम्मल हुई तो आपने ये दुआ फरमाई रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउ अलीम। ऐ हमारे रब हमसे तो कबूल फरमा बेशक तू सुनता जानता है। खाने काबा की तामीर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कब किया और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ क्या मामला हुआ, कहां से कहां आप मक्का मुकर्रमा तक कैसे पहुंचे, इसकी बड़ी लंबी तारीफ है तभी हिस्ट्री है। इंशाअल्लाह मैं इसको अगले दर्स में आपके सामने पेश करूंगा। इसको आज यही तक हम अपने दर्स को रोक रहे हैं ताकि अगला जो है वो चूंकि तभी वाकया है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मक्का मुकर्रमा तक पहुंचने का उनके साथ जो भी मामला हुए उनका भी एक खास तस्करा है जो काबिले समाज भी है काबिले दीन भी है। और इस मंजर को जब हम सामने रखते हैं तो वाकई मौजूदा दौर के बहुत सारे मसाइल व आलाम हमारे लिए बिल्कुल आसान नजर आते हैं, यानी कितनी कठिनाइयों से आप गुजरे, कितनी मुश्किलात के दौर से आप गुजरे,
जैसे कैसे संगीन हालात आपके साथ हुए उसके बावजूद आपने अल्लाह के हुक्म पर अमल करना नहीं छोड़ा। अल्लाह का हुक्म हो गया तो सब कुछ उसके लिए कुर्बान। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहाँ तक के हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह का हुक्म हुआ कि अपनी बीवी और अपने बच्चों को जंगल में ले जाके छोड़ दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को छोड़ दिया। हजरत इस्माइल छोटे थे, दूध पीते बच्चे, और हजरत के हाथ में उनको छोड़ने का हुक्म हुआ, जाओ वहां छोड़ के आ। अब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ जो मामला हुए उनका एक मुख्तसर तस्करा एक वाक़ा पहले भी बयान हो चुका है, लेकिन एक खास हजरत सारा से निकाह कैसे हुआ, हजरत हाजरा से कैसे हुआ, फिर हजरत इस्माइल इस्लाम की तरफ पैदाइश और फिर खाने काबा की तारीफ, इन तमाम को ज़्यादा अगले दर्स में पेश करने की सारी हासिल करेंगे। आज के इस दर्स में एक खास पैगाम आपसे ये बतौर गुजारिश हुई कि अल्लाह तबारक तआला की बारगाह में मकबूलियत के लिए नियत खालिस अल्लाह की रजा हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा हो, तो इंशाअल्लाह हमारी हर नेकी काबिल कबूल है। और अगर दिखावा रियाकारी और नामरूद है तो वो कोई कितना ही बड़ा अमल क्यों ना हो वो काबिल कबूल नहीं है, बल्कि वो बुराइयां चली जाती है और साथ ही साथ जिंदगी में उसका कोई अच्छा असर कायम नहीं होगा। जो अमल दिखावे के लिए किया जाता है अपनी जिंदगी में भी उसका कोई अच्छा असर कायम नहीं होता, बल्कि उसके बुरे असर पड़ते हैं। इसलिए अगर आप ये चाहेंगे नेकी का अच्छा असर हमारे ऊपर और हमारी औलाद पर पड़े तो उसके लिए कोशिश ये हो कि खालिस सिर्फ और सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल की रजा हो। अगर ये नियत है, ये खलूस है, तो इंशाअल्लाह उस अमल के बेहतर असरात, उसके सही नताइज, उसके मुफीद बरकतें इंशाअल्लाह आपकी जिंदगी में और आपकी नजरों में नजर आएंगे। अल्लाह ताला हम सबको नेक अमाल और नेकियों की इखलास के साथ करने की तौफीक रखे, नसीब फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको तमाम गुनाहों को आयतों से महफूज रखे। या रहमान रहीम या इलाह अलमीन अपने हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सब के वसीले से तमाम बीमारियों से हम सब की हिफाजत फरमा। या अल्लाह आने वाली तमाम आफात और दियात को, तमाम वबाई बीमारियों को हमसे दूर फरमा। या अल्लाह हमें अमन व अमान और आफियत अता फरमा। या रहमान रहीम या अल्लाह हर शर से और जालिमों के जुल्म से, मुर्जी की इज्जत से हम सब की हिफाजत और सलामत फरमा। या इलाह अलमीन या रहमान रहीम तेरे महबूब बंदे और तेरे महबूब बंदों की जिंदगी और उनके नक्शे कदम पर अमल की हमें तौफीक नसीब। ईमान पर सदरा की ईमान पर खाता नसीब फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यिदिना मौला मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।